नमस्ते जी, मैं हूँ मीना। मेरे YouTube चैनल मीनास कॉर्नर पर आपका स्वागत है। आज मीनास कॉर्नर पर बन रही है आंवले की स्वादिष्ट, चटपटी और सेहत से भरपूर चटनी। रेसिपी शुरू करते हैं। आज मीनास कॉर्नर पर बन रही है आंवले की चटपटी और स्वादिष्ट चटनी। आंवले को किसी भी रूप में खाया जाए, ये हमेशा ही फायदेमंद है। आंवला कैल्शियम, आयरन, विटामिन सी से भरपूर इम्यूनिटी बूस्टर है। इस चटनी को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। अगर इस चटनी को आप रोज़ 1 चम्मच खा लेंगे तो सर्दी खांसी से बचाव रहेगा। जिस तरीके से हम आज आंवला की चटनी बनाएंगे, ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। इसके लिए मैंने 250 ग्राम आंवले लिए हैं। इनको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। आंवले छोटे या बड़े किसी भी साइज़ के ले सकते हैं, बस आपको ये ध्यान रखना है कि आंवले फ्रेश होने चाहिए। अब इनको हम काट लेंगे। 100 ग्राम धनिया लिया है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। अदरक की तासीर गर्म होती है, ये सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदा करता है और इससे चटनी का टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। 4 हरी मिर्ची ली है। अगर आपने ज़्यादा तीखी चटनी खानी है तो ज़्यादा मिर्च भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये आंवले की चटनी चटपटी ही अच्छी लगती है। 1 टेबलस्पून काला नमक लिया है। आप सादा नमक भी डाल सकते हैं, पर काला नमक डालने से चटनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। और अगर आपने व्रत में चटनी खानी है तो सेंधा नमक डालिए। आधा टेबलस्पून जीरा लिया है। 1 पिंच हींग लिया है। आंवले को काट लेते हैं, इसकी गुठली को निकाल देंगे। आंवला शुगर, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है। आंवले में और भी बहुत से औषधीय गुण हैं। आयुर्वेद में कहते हैं 100 बीमारियों की एक दवा आंवला। आंवले का पल्प हमने सारा उतार लिया है, इसकी गुठली अलग कर देंगे। इसी तरह से हम सारे आंवले काट लेते हैं। आंवला, धनिया, हरी मिर्च और अदरक को मैंने काट लिया है। अब इन सारी चीज़ों को पीसने के लिए मैं मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। सब चीज़ों को मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ जीरा और ये काला नमक, 1 पिंच हींग और इसमें डालेंगे 3 या 4 टेबलस्पून पानी। अब इसको हम पीस लेते हैं। आंवले की चटनी पीस गई है, अब इसको प्याले में निकाल लेते हैं। आंवले की स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी चटनी तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनी है। इस चटनी को समोसा, पकौड़ा, कचौरी, रोटी, पराठा, नान इत्यादि के साथ खाया जा सकता है। ये चटनी आप अपने खाने में ज़रूर खाइए। जब भी आप खाना खाएं, 1 चम्मच चटनी निकालें और खाइए। चटनी खाने के स्वाद को भी बढ़ाएगी और ये बहुत पौष्टिक चटनी है। आंवले की चटनी को फ्रिज में रखकर पूरे 6-7 दिन तक खाया जा सकता है। आप इस चटनी को बनाइए, खाइए और इस हेल्दी चटनी को अपनों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि उन्हें भी इस टेस्टी और इम्यूनिटी बूस्टर चटनी का पता लगे और वो भी इसे आगे बना सकें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे YouTube चैनल मीनास कॉर्नर को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को भी दबा दें। उम्मीद है आपको आंवले की हेल्दी रेसिपी पसंद आई होगी। इसे अपनों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।